चिड़िया और उसकी दोनों बच्चे गुफा से बाहर निकलता है और चिड़िया अपनी दोनों बच्चों के लिए भोजन की तलाश पर निकल जाती है। जब चिड़िया चोटी पर पहुंचता है तो उसे एक डायनासोर दिखता है और चिड़िया डरकर वहां से छुपते हुए भाग जाता है। चिड़िया आकर अपनी गुफा में छुप जाती है। तभी वहां डायनासोर भी आ जाता है और गुफा के अंदर घुसकर एक बच्चा को पकड़ लेता है। चिड़िया अपने बच्चा को बचाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन बचा नहीं पाता। तभी वहाँ एक और डायनासोर आ जाता है और उसकी दूसरी बच्चा को खाने के लिए गुफा के अंदर चली जाती है। तभी वो चिड़िया अपनी बच्चे की मदद के लिए खूब रोती चिल्लाती है लेकिन फिर भी कोई नहीं सुनता। क्या बच्चे की जान बच पाएगा? जानने से पहले आप भी हनुमान जी को मानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। इसके बाद पक्षी की मदद के लिए कई सारे जानवर आता है और उस जानवर की डर से डायनासोर भाग जाता है और इस तरह पक्षी की एक बच्चा बच जाता है।